वेलकम बैक खवातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं द मॉर्निंग स्टार। एक बार फिर आपको शो में खुशामदीद कहते हैं। वक्त हुआ जाता है आपकी जिल्द, आपकी ज़िंदगी, आपकी सेहत, हर चीज़ को बेहतर करने का। हमारे साथ हैं हकीम शाह नज़ीर। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? खैरियत से हैं आप? बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला शो के लिए। हकीम साहब आज क्या आना आप तो मेरे लिए काबिल फख्र होता है। थैंक यू, और बहुत अच्छा लगता है आपके पास आना। थैंक यू। और हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप आते हैं, इतना कुछ सीखने को मिलता है जी। हकीम साहब आज क्या सिखा रहे हैं आप? देखिए आज सिखा रहे हैं बदलता मौसम, जैसे मौसम तब्दील हो रहा है, हम गर्मियों की तरफ जा रहे हैं। इससे एक तो साइनसाइटिस एलर्जी, छींकें, बलगम, रेशा, गला ख़राब और खांसी इस कदर शदीद होती है कि फेफड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है और सांस लेते तो खुर खुर आवाज़ आती है। तो आज हम इसको क्योर करना सिखाएंगे आपको। तो उसके लिए हमने सिर्फ 3 चीज़ें लेनी है। एक लेना हमने ये गावजुबान के पत्ते, ये बरगे गावजुबान, ठीक है। ये हमने लिया 1 चाय वाला चम्मच। ये है बनफशा के पत्ते, ये भी हमने लिया 1 चाय वाला चम्मच। और ये है लेवेंडर फ्लावर, ये हमने 3 अदद लिए। और इसमें हम डालेंगे 1.25 कप पानी और इसे उबाल लें। आपका कहवा तैयार हो गया। 1 कप रोज़ाना रात को सोते वक्त पी लें। ये माइग्रेन पेन को भी ख़त्म करेगी, बंद नज़ले को भी ख़त्म करेगी, बहते हुए नज़ले को भी ख़त्म करेगी, छींकों को भी ख़त्म करेगी, सर दर्द को भी ख़त्म करेगी। और जो गला ख़राब रहता है आपका, ये इंशाल्लाह बेहतर होना शुरू हो जाएगा। और ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 दिन इस्तेमाल कर लें, इंशाल्लाह आपकी नज़ला ज़ुकाम की शिकायत दूर हो जाएगी। अच्छा हकीम साहब, ज़ुकाम और नज़ले को लेके कुछ तो कहते हैं कि दवाई नहीं खाओ, इलाज मत करो, होने दो, बहने दो, लेकिन निढाल हो जाते हैं उसमें। तो देखिए उसमें ये एलर्जी होती है ना, बाज़ लोग कहते हैं कि ऐसा भी है कि अगर आपका बंद नज़ला है, हर वक्त नाक बंद रहती है, तो बलगम कानों की तरफ आता है। इसमें आपको कानों में आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं, सर भारी होना शुरू होता है और यही चीज़ आपको सुस्त कर देती है, यानी सुस्ती काहली महसूस होती है। यूँ लगता है जैसे आपको बुखार है, आप दिल करता है कि बस मैं लेट आ रहा हूँ, कहीं ना जाऊँ। तो ये जब बहना शुरू होता है तो कहते हैं कि 1-2 दिन बहने दे दो, उसके बाद आप इसको बंद करें, वरना आपकी आंखों पे असर पड़ेगा, आपके दांतों पे असर पड़ेगा, क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम हो जाएगी आपकी। अच्छा। तो फिर आपने ये इस्तेमाल करना। अच्छा, आप कह रहे हैं कि 2 दिन तक अगर जुकाम हुआ, नज़ला हो तो रहने दें, कोई बात नहीं। अच्छा। बाज़ ऐसा भी होता है कि हल्का फुल्का फीवर भी होता है, तो वो एक मौसमी तब्दीली से होता है जो कि खुद ब खुद भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर आपका 2 दिन से ज़्यादा का टाइम गुजर गया तो फिर आप उसको क्योर करें, उसको ठीक करें, आप डॉक्टर को भी दिखाएं। और फिर जो रेसिपी आपको बताइए आप इसे इस्तेमाल करें, घर बैठे इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे आप। और कोई भी बड़ा टूट रहा होता है, दिल नहीं चाहता, जिस्म दुख रहा होता है, यूं लगता है जैसे आपने बहुत मेहनत की, कोई पहाड़ चढ़ के आए। मुंह भी सूज सा जाता है। मुंह सूजता उस सूरत में जब आपको एलर्जी ज्यादा हो। एलर्जी ज्यादा, जी हाँ, छींकें बहुत ज्यादा आती हैं। उस मसले का क्या करें जो मर्द हजरात जब ऑफिस से घर जाते हैं और औरतों के मुंह सूजे हुए होते हैं, उसका क्या हल है? देखिए हम मर्दों की किस्मत में है घुट घुट के मरना। वेरी गुड।